નમસ્તે, જય જગન્નાથ. હું આપણા ઘરે શ્રી પ્રિય સર પપ્પા સર આજે નહીં કરી આસી આવી એક સુંદર ક્લાસ ટીએ જહાકી થિલા લાસ્ટ ક્લાસ સબ્જેક્ટ ફર એગ્રીમેન્ટર પાર્ટ ટુ. ઠીક અછે, પાર્ટ વન રે હું તો એજાવત 11 ફોર્મુલા પઢી સારી. આજે અવશિષ્ટ જે 9 ફોર્મુલા હું આપણા આગળ આલોચના કરું છું, જહાકી અછી સબ્જેક્ટ એગ્રીમેન્ટર પાર્ટ ટુ. ઠીક અછે, તો સબ્જેક્ટ ભાર્બ એગ્રીમેન્ટ કોણ? આમે તો લાસ્ટ ક્લાસ બા પાર્ટ ઓનરે હું અનેક ગુડિયે એ વિષયરે એક્ઝામ્પલ નેઇચી એવં અનેક ગુડિયે ફોર્મ્યુલા કરી સારિ. આપણ જદી દેખી નહાતી, આપણ મને મોર પપુ સર બીએસ ઓડિશા કુ જાઈ મારો સબ્જેક્ટ ભાર એગ્રીમેન્ટ મીન્સ 20 ગોલ્ડન ફોર્મ્યુલા ઓફ સબ્જેક્ટ ભાર એગ્રીમેન્ટ મારંતુ એવં દેખંતુ એ પપુ સર આપણ કોઈ કોણ નઈ કરી આસેચી. ઠીક અછે, ઈ તો થિલા પાર્ટ 1. આજે અછે પાર્ટ 2. પાર્ટ 2 રે આમે આઉ કોણ અવશિષ્ટ 9 ફોર્મ્યુલા આલોચના કરીબા. 9 ફોર્મુલા સહિત આમે ઉઇથ એક્ઝામ્પલ આલોચના કરીબા, એવું તા સહિત હું આપણને કેતે ગુડિયે ક્વેશ્ચન મીન્સ 10-12 ક્વેશ્ચન મધ્ય આલોચના કરીબી. આપણને ધ્યાન સહકારે શુણતુ, જાણતુ, દેખંતુ, બુઝંતુ એવં અન્ય માનકુ બુઝેવાર સુજોગ નિયંતુ. ઠીક અછે, ચલંતુ આરંભ કરીદેવા આજર પરવર્તી ફોર્મુલા નંબર 12. ઠીક અછે, 12 કોણ કહુચી ના રૂલ નંબર 12 કોણ કહુચી ના ફેજેસ બિગિન્સ વિથ એ ગુડ ડીલ ઓફ એ લોટ ઓફ એ ગ્રેટ ડીલ ઓફ પ્લેન્ટી ઓફ most of some of etc. the verb is always depend on noun, the verb always depend the noun of the sentence. pile એટલે દેખ કોણ કહેલી, યદિ ફેજેસ બિગેન ઉઇથ એ ગ્રેટ ડીલ ઓફ કોસ્ટ થી ના ગ્રેટ ડીલ ઓફ થી એ લોટ ઓફ થી એ ગ્રેટ ડીલ ઓફ થી ઇટ ઇઝ ગુડ ઇટ ઇઝ ગ્રેટ પ્લેન્ટી ઓફ મોસ્ટ ઓફ સમ ઓફ. જદી જે ફેજેસ ગુડિક એ સબુ ધારણા કરી થી બા એ સબુ જિનિસ કુ નઈ થી એવં સેતેબેળે ભાવટી કાહા પર ડિપેન્ડ કરિબો, ધ નાઉન ઓફ ધ સેન્ટેન્સ, સેન્ટેન્સ ર નાઉન ઉપર ડિપેન્ડ કરિબો. એટલે આમે કોણ કહીપારિબા, વેન એ ભાર્બ ઇન ધ ફેજેસ હેવ ટુ સ્ટાર્ટ ધ એ ગુડ ડીલ ઓફ એ લોટ ઓફ એ ગ્રેટ ડીલ ઓફ પ્લેન્ટી ઓફ સમ ઓફ ઓર મસ્ટ ઓફ હેવ ટુ સ્ટાર્ટેડ એન્ડ એટ ધ ટાઈમ ધ ભાર્બ ઇઝ ઓલવેઝ ડિપેન્ડ ધ નાઉન ઓફ ધ સેન્ટેન્સ. ઠીક અછી, ઈ તો થયા રૂલ નંબર 12. ચાલંતુ રૂલ નંબર 12 હું આપણને 2-3 એક્ઝામ્પલ દઉં એવું આપણને હું કરાઇ દઉં. ઠીક અછી પીલે, આપણને આપણમાનંકર કોપીટીકુ બહાર કરંતુ એવં હું પઢાઉથિબા સમસ્ત ફોર્મ્યુલાટુકુ રાઇટ ડાઉન કરનિયંતુ, કાહીંકી ના એ ગુડિક આપણકર જીવન જાક મીન્સ જીવન તમામ આપણકર દરકારે આસિબો. કાહીંકી ના આપણ કોમ્પિટેટિવ આરંભ કરી આપણકર પ્લસ ટુ પર્યંત એવં હાઇસ્કુલટા આરંભ કરી આપણ બ્યાંકિંગ સર્વિસ પર્યંત પ્રતિજી ક્ષેત્રરે સબ્જેક્ટ ભાર્બ નિજ એગ્રીમેન્ટ. કાહીંકી ના જેતમે ફેજેસ લેખુચે, એપ્લિકેશન લેખુચે, લેટર લેખુચે બા અમે કોણસી આ પેસેજ લેખુચે સતબળ નિશ્ચિત એ સબુ જાણવા નિતાંત પ્રયોજન. ઠીક અછે, દેખંતુ મ આપણે એક્ઝામ્પલ દઉં છું, મને કે મને એક્ઝામ્પલ રખીબી. સમ ઓફ ધ સ્ટુડન્ટ્સ, સમ ઓફ ધ સ્ટુડન્ટ્સ વી આર ઇન્ટેલિજન્ટ ઇન આવર ક્લાસ. સમ ઓફ ધ સ્ટુડન્ટ્સ વે ઇન્ટેલિજન્ટ ઇન અવર ક્લાસ. મું આઉટ નહીપારિબી કોને બી, સમ ઓફ મ્યુઝિક, સમ ઓફ ધ મ્યુઝિક વાચ એક્સિલન્ટ. ઓકે, એટલે હું દુઇટા એક્ઝામ્પલ લઈ છી. દેખો, સમ ઓફ ધ સ્ટુડન્ટ્સ વી આર ઇન્ટેલિજન્ટ ઇન ધ બાય ઇન અવર ક્લાસ. ઠીક અછી, આમર જેતક સ્કૂલ રે બા ક્લાસ રે જેતક પિલા અછંતી સમસ્ત થિલે ઇન્ટેલિજન્ટ, ઇન્ટેલી
जेंट मीन्स ये वेटा कहाँ पे डिपेंड करी देख ये अच्छी कौन समअप अच्छी ये फेजेसटा समअप अच्छी ये भी समअप अच्छी ना कि बट जो समअप थाए से कुंभारटा कहाँ पे डिपेंड करे नाउन ऑफ द सेंटेंस ये नाउन किए ना स्टूडेंट्स जेहेतु से कहि आम विद्यालय क्लास जतक सब पिला अच्छा जतक पिला अच्छा समस्ते ज्ञानी थिले बा बुद्धिमान थिले तो जो स्टूडेंट्स आर नाउन तो नाउन जेहेतु ये कौन अच्छी ना प्लुरल फॉर्म अच्छी तो भार मध्ये कौन हम ना सेम प्लुरल फॉर्म हम ठीक अच्छे जत बेले म्यूजिक देख म्यूजिक वाटर राइस ये सब गुटिक कौन गोटे गोटे सिंगुलर फॉर्म ठीक सेमती सम ऑफ ए ग्रेट डील ऑफ ए गुड डील ऑफ मोस्ट ऑफ ए लॉट ऑफ थिले आपन को साधारण तो भार टी कहाँ पे डिपेंड करे ना नाउन ऑफ द सेंटेंस देर नाउन टी अच्छी द म्यूजिक जेहेतु आप सिंगुलर अच्छी तो भार भी कौन बस ना मोस्टली सिंगुलर फॉर्म बस मीन ये इज हो पार ये हेज हो पार एटसेट्रा है कि तो ये कौन पढ़ले ना रूल नंबर ट्वेल्व टी कौन कहला ना द फेजेस बिगेन विथ ए ग्रेट डील ऑफ ए लॉट ऑफ मस्ट ऑफ सम ऑफ अ ग्रेट डील ऑफ थिले भार टी सदा सर्वदा नाउन उपरे निर्भर करे सेंटेंस नाउन टी जदि सिंगुलर थिबो तो भार जे मोस्टली सिंगुलर जो नाउन टी जदि प्लुरल थिबो तो भार जे मोस्टली प्लुरल फॉर्म ठीक अछि ये तो थिला रोल नंबर 12 एबे नेक्स्ट पढ़ीबा रोल नंबर 13 देखो रोल नंबर 13 टी कोन कहूछि रोल नंबर 13 टी कहूछि जे जदि कोनसे गोटिए सेंटेंस रे कोन कहूछि व्हेन रूल नंबर 13 रूल नंबर 13 कौन कहूँ ना व्हेन द प्लुरल नाउन इज प्रॉपर नाउन व्हेन द प्लुरल नाउन इज प्रॉपर नाउन फॉर सम सिंगुलर ऑब्जेक्ट फ्रम सिंगल ऑब्जेक्ट और सम कलेक्टिव यूनिट भाव सिंगुलर कौन कहला व्हेन द प्लुरल नाउन इज प्रॉपर नाउन फॉर आप सम सिंगुलर ऑब्जेक्ट और सम कलेक्टिव ऑब्जेक्ट कलेक्टिव यूनिट और ऑब्जेक्ट यूनिट और ऑब्जेक्ट द वर्ब इज सिंगुलर फॉर्म कौन कहला व्हेन द प्लुरल नाउन इज प्रॉपर नाउन फॉर सम सिंगुलर ऑब्जेक्ट और ये कौन कहला ना सम कलेक्टिव यूनिट और नाउन एंड द वर्ब इज सिंगुलर फॉर्म मीन्स ये तो आम एमती देखला को बुझी होनी ना आ तो पे लिखने व्वेन द प्लुरल नाउन इज प्रॉपर नाउन हो बट इज सम द सिंगुलर ऑब्जेक्ट ओके और सम कलेक्टिव यूनिट द वर्ब इज सिंगुलर फॉर्म मीन्स मुझे कहीपरि जो एग्जांपल कौन देवी ना मुझे एग्जांपल दे पारि द यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका इज रिच एंड पावरफुल कंट्री पावरफुल कंट्री देख द यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका जा यूएसए यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका इज कौन कौन ची इज रिच रिच एंड पावरफुल कंट्री ओके देख ये यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका ये कौन अच्छे गोटे सिंगल ऑब्जेक्ट अच्छी ये गोटे प्रॉपर नाउन कहीं ना गोटे नाम मीन्स गोटे देशर नाम द नेम ऑफ कंट्री द नेम ऑफ कंट्री गोटे देशर नाम देशर नाम जेहेतु ये गोटे कौन आप प्रॉपर नाउन अच्छी बा द यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका गोटे कलेक्टिव नाउन ये गोटे कलेक्टिव नाउन कलेक्टिव कहीं ना आम जो नाउन पढ़ी पांचटी कौन कौन पढ़ी
ना प्रॉपर नाउन, कॉमन नाउन, कलेक्टिव नाउन, मटेरियल नाउन एंड एब्स्ट्रैक्ट नाउन। ए कलेक्टिव कौन पढ़ी थे ना कलेक्टिव पढ़ी थे ग्रुप ऑफ बार ऑफ पिंच ऑफ जमीती कि यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका जेहेतु ये अनेक गुड़िया हो थे कि गोटे सिंगल ऑब्जेक्ट जेहेतु अकॉर्डिंग टू कलेक्टिव नाउन अकॉर्डिंग टू कलेक्टिव यूनिट कलेक्टिव नाउन तर भार कौन हम ना ऑलवेज सिंगुलर हम तेणु ये आपणकर आउ गोटे एग्जाम्पल नहीं पारि मुझे एग्जाम्पल नहीं पार कौन नहीं पारि मनकर मु कह गीतांजलि पार्ट वन एंड टू रोट बाय आरएन टैगोर कौन कहला ना गीतांजलि पार्ट वन एंड पार्ट टू गीतांजलि तार गोटे दीटा खंड अच्छी गोटे पार्ट वन पार्ट टू खंड अच्छी ये उभय खंड को लिखिंट किए ना रोट बाय आरएन टैगोर और लिखिपर कौन ना वाज रिटेन बा रोट बा वाज रिटेन वाज रिटेन बाय आरएन टैगोर लिखि हम ठीक अच्छे जब गीतांजलि पार्ट वन एंड पार्ट टू दीटा गोटे कलेक्टिव नाउन मीनस दीटा जाक गोटे नेमिंग गोटे प्रॉपर नेम नाउन अच्छी तो से केस कौन करहब ना ये वाज लिखिहब वाज मीनस आ सिंगुलर ऑब्जेक्ट आम सिंगुलर भार बसई पारा ठीक अच्छे ये तो थी रूल नंबर 13 एवं नेक्स्ट पढ़ा रूल नंबर 14 मुझे कौन कौची ना कौच जत गोटे नाउन टीए कौन कौची ना व्हेन आम कहीपर गोटे मनकर रूल नंबर कौन थी एटा 14 कौन कौची ना जो नंबरटा कौच नंबर ऑफ फॉलोड इज ऑलवेज प्लुरल वर्ब एंड द नंबर ऑफ फॉलोड इज ऑलवेज सिंगुलर वर्ब कौन कहला ना ये नंबर ऑफ फॉलोड ऑलवेज प्लुरल वर्ब जते बेले कोनसी गुडे सेंटेंस रे नंबर ऑफ थिबो तर नाउन से जहाँ भी थाउ ना कहीं कि जते बेले सब्जेक्ट मध्ये बा सेंटेंस मध्ये नंबर ऑफ बसौछि बा हैव टू स्टार्टेड इन द फॉर्म ऑफ ए नंबर ऑफ एट द टाइम द वर्ब इज ऑलवेज प्लुरल फॉर्म बा बहुवचन जते बेले सही सेंटेंस रे द नंबर ऑफ थिबो कौन थिबो द नंबर ऑफ थिबो सेते कौन से कैरी अप करिबो ना सिंगुलर वर्ब बा एक वचन ठीक अछि हम गोटे एग्जांपल दबा एग्जांपल टी कौन रहिबो आपण करो मन कर मु कहि पारिबि ए नंबर ऑफ चिल्ड्रेन आर सफरिंग फीवर ए नंबर ऑफ चिल्ड्रेन आर सफरिंग फीवर बैठे द नंबर ऑफ चाइल्ड बा चिल्ड्रेन इज इनक्रीजिंग हर और हिज एग्जाम ठीक अच्छे ये कौन लिखिली हर एंड हिज ए नंबर ऑफ चिल्ड्रेन आर सफरिंग फीवर मीन्स जे कौची कौन ना साधारण केतेक पिला मे नंबर ऑफ चिल्ड्रेन माने ए नंबर माने केतेक पिला पा पिला माने कौन होती ना पा सफरिंग
फीवर एज वेट क्लाइमेट एज वेट क्लाइमेट जेहेतु अदा पवन पाई बा अदार पगवापाई कौन अनेक पिला माने कौन जंती आर सफरिंग मीन्स अनेक गुड़िया पीड़ित बा ज्वर से पीड़ित होई छंती द नंबर ऑफ चिल्ड्रन माने पिलाटी एठी हम पिला मान को भीतर केही जने इज गोटे गोटे इज इनक्रीजिंग हिज आर हर एग्जाम प्रत्येक एग्जाम रे बा सेमानक एग्जाम रे सेमान इनक्रीज करू छंती इ दथिला आपनकर रोल नंबर 14 रो एग्जाम्पल रोल नंबर 14 रो एग्जाम्पल तब नेक्स्ट हमें कौन करीबा रोल 15 ठीक अच्छे कौच ना साधारण तो ट्राउजर्स स्पेक्ट्रकुलर्स सीजर्स एटसेट्रा यही सब जिनस कौन हुए ना भार्व इज ऑलवेज भार्व ऑलवेज प्लुरल फॉर्म ठीक अच्छे से कौन कौन ना ट्राउजर्स स्पेक्ट्रकुलर्स सीजर्स एटसेट्रा ये सब थी कौन हम ना भार सर्वदा कौन हम ना प्लुरल फॉर्म हेब जमीक आम गोटे एग्जाम्पल दे पार हिज ट्राउजर्स कौन लिखा हिज ट्राउजर्स आर न्यू नेक्स्ट लिखा हिज और हार स्पेक्ट्रकुलर्स आर न्यू बा आम लिखिपर एम माइ सीजर्स आर ओल्ड माइ सीजर्स आर ओल्ड ठीक अच्छे से कौ साधारण ट्राउजर्स हेपर स्पेक्ट्रकुलर हेपर सीजर एमती अनेक गुड़िया अच्छी मान से नाउंटी जहाँकि जदिओ ये सिंगल होते किंतु साधारण एज ए सेंटेन्स समय ये कौन हुए ना भार्वटी कौन हुए ना आर फॉर्म मीन्स भार्वटी आपणकर ऑलवेज प्लुरल फॉर्म यूज हो थाए ये तो थिला रूल नंबर 15 एबे नेक्स्ट पढ़ा रूल नंबर 16 रूल 16 से कौन कौची ना रूल 16 कौची व्हेन रूल 16 कौची व्हेन एन एडजेक्टिव इज यूज्ड एज ए नाउन रिप्रेजेंटिंग व्हेन एन एडजेक्टिव इज यूज्ड एज ए नाउन रिप्रेजेंटिंग ए क्लास इट टेक्स ए प्लुरल वर्ब कौन कहला कहला जेतेबेले कौनसी गोटे एडजेक्टिव टी साधारण नाउन पाई बसुची एवं जदि यह गोटे होल क्लास को बा गोटे निर्दिष्ट क्लास को बुझौची सेतेबेले वर्ब कौन हम ना प्लुरल फॉर्म यूज हम कौन कहला ना साधारण जेतेबेले केतक एडजेक्टिव गुड़िक नाउन पाई व्यवहार होती नाउन पाई व्यवहार होगा पर जदि यह गोटे क्लास को रिप्रेजेंट करुच्छी सेतेबेले भार्वटी कौन बसे ना प्लुरल फॉर्म बसे ठीक अच्छे आम आपको गोटे एग्जांपल दबा एग्जांपल टी कौन दबा मन कमी द रिच हैव ए लॉट ऑफ रेस्पॉन्सिबिलिटी द रिच हैज ए लॉट ऑफ रेस्पॉन्सिबिलिटी टुवर्ड्स द फोर ठीक अच्छे बा आम आउ गोटे एग्जाम्पल दे पार द ब्लाइंड नीड्स द हेल्प फ्रॉम अदर ठीक अच्छे एटी आम कौन कहले ना साधारण जिते बड़े एडजेक्टिव टी देख द रिच मीन्स कौन धनिक
मीन ये कौन कौन धनिक श्रेणी अतए गोटे एडजेक्टिव अर्थ बुझौती केत जिते नाउन सहित एड हो गोटे कैबिनेट रिच मैन ये अर्थ हो रिच मैन ओके मैनटा हूँ नाउन किंतु से कहूँ जिते गोटे एडजेक्टिव मीन द रिच गोटे एडजेक्टिवटा जिते नाउन सह बेस द रिच मैन ये रिच अर्थ हो रिच मैन अतः से गोटे रिप्रेजेंट कौन कर गोटे क्लास को रिप्रेजेंट कर क्लास किए ना पुअर जाति को क्या गोटे पुअर जाति को रिप्रेजेंट कर गोटे रिच को रिप्रेजेंट करते भार्ब टी कौन हम ना अलवेज प्लुरल बसव ठीक अच्छे तो ना भार्ट अलवेज सिंगुलर भार्ट अलवेज सिंगुलर बसव कौन बस ना सिंगुलर मीन ये कौन हम देख द रिच अच्छी कौन बस ना हेज कौन बसला हेज द ब्लाइंड अच्छी कौन बस ना नीड्स अत ये देख कौच ये कौन देखाई साधारण अंध मैने आवश्यक करती साज्य क्या फ्रम अदर फ्रम लोक अगर लोक साज्य आवश्यक करा कौन कौच रिच मैन हेज ए लॉट ऑफ रेस्पॉन्सिबिलिटी टुवर्ड्स द पुअर अतए साधारण धनी श्रेणी लोक मैंने गरीब मान प्रति अधिक रेस्पॉन्सिबिलिटी हवा नितांत आवश्यक ठीक अच्छे यही केस रे कौन हम ना नाउनटा सदा सर्वदा जदि एडजेक्टिव फॉर्म बसी थिबो एवं जदि गोटे क्लास को सी आपर रिप्रेजेंट कर भार्ब टी कौन बस सिंगुलर भार्ब बस कौन बस ना सिंगुलर भार्ब बस ठीक अच्छे ये था रूल नंबर 16 एवं नेक्स्ट कौन पढ़ा रूल नंबर 17 रूल नंबर 17 रूल नंबर 17 कौन कौची व्हेन ए कंपाउंड व्हेन ए कंपाउंड कंजक्शन दैट इज नाइदर नॉर आइदर और नॉट ओनली बट ऑल्सो बोथ एंड इन दैट केसेस द वर्ब इज ऑलवेज डिपेंड द वर्ब इज ऑलवेज डिपेंड द सेकेंड कंजक्शन ऑफ द सेकेंड कंजक्शन ऑफ द नाउन इन ए सेंटेंस कौन कहला व्हेन ए कंपाउंड कंजक्शन जिते गोटे कंपाउंड कंजक्शन टी जहाँकि डाट इज देखिपर बा आई डट डाट इज आइदर नर एंड आइदर और नॉट ओनली बट ऑल्सो बोथ एंड इन दैट बा इन दिस केसेस इन दिज केसेस द वर्ब इज ऑलवेज डिपेंड क्या पर सेकेंड कंजक्शन ऑफ द नाउन इन ए सेंटेंस कौन सी निर्दिष्ट गोटे सेन्टेन्स रुईटा कंजक्शन बस जीत कंपाउंड कंजक्शन टे आइदर नाइदर नर नॉट ओनली बट ऑल्सो बोथ एंड ये जो सेकेंड कंजक्शन मीनस कह नर और बट ऑल्सो एंड ये जो सेकेंड कंजक्शन नाउन डिपेंड कर किए ना वर्ब द वर्ब इज ऑलवेज डिपेंड द सेकेंड कंजक्शन ऑफ द नाउन इन ए सेंटेंस वाक्यर सेकेंड कंजक्शन नाउनटे जो क्लोज थी से नाउन से डिपेंड कर किए ना वर्ब टी ठीक अच्छे नाउनटा जदि प्लुरल है देखा इफ नाउन इज सिंगुलर द वर्ब इज सिंगुलर नाउन इज प्लुरल द वर्ब इज ठीक अच्छे एबे देखिबा एही जो रूल नंबर 17 रो आम दुई तीन टी एग्जांपल आम ड्र करिबा ठीक अच्छे एग्जाम्पल टी कौन हम
ना मन कर खाई नाइदर द टीचर नर स्टूडेंट्स कौन लिखले नाइदर द टीचर नर स्टूडेंट्स हैज और हैव कम टू आवर क्लास ठीक अच्छे नाइदर द टीचर नर द स्टूडेंट्स नर द स्टूडेंट्स हैज और हैव कम टू आवर क्लास ये प्रश्न कौन उठू ना रूल नंबर 70 कौन कहला ना ये जो भार्वटी अच्छी हैज एंड हैव भार्व कौन अच्छी हैज एंड हैव हैज एंड हैव भार्वटी क्या पर डिपेंड कर ना सेकेंड कंजक्शन किए अच्छी ना नर सेकेंड कंजक्शन नाउन किए अच्छी ना स्टूडेंट्स जेहेतु द स्टूडेंट्स हो गला द स्टूडेंट्स हो कंजक्शन बसुची कंजक्शन बसुची तो ये आंसर टी कौन हम ना संपूर्ण भाव आप आंसर रेब हैव कौन रेब हैव ये तो था गोटे नेक्स्ट आम आउ एक एग्जाम्पल रखिपर कौन रखा मन कर एग्जाम्पल दे आइदर ही और हिज ब्रदर्स आइदर ही और हिज ब्रदर डैश इज और आर गोइंग टू द नियर मार्केट कौन लिखला आइदर ही और हिज ब्रदर के माने जदियो से किंबा तार भाई जी भी हूँ गोइंग टू द नियर मार्केट अच्छे ये कौन बस ना हिज ब्रदर ब्रदर न ब्रदर अर्थ हो सिंगुलर यदि ब्रदर्स होता मे भी आर बस था जेहतु ब्रदर्स अच्छी मान ये भार्ट कौन बस सिंगुलर बस इज कौन बस इज ये तो आप रूल नंबर 17 एवं नेक्स्ट पढ़ा रूल नंबर 18 रूल नंबर 18 रूल एट कौन पढ़ा मन कर रूल एट क्या पढ़ा आप इफ ए सब्जेक्ट बिगिन्स विथ इफ ए सब्जेक्ट बिगिन्स विथ आइदर ऑफ नाइदर ऑफ नॉट ओनली ऑफ बट ऑल्सो ऑफ कौन कहला इफ ए सब्जेक्ट हैज टू स्टार्ट आइदर ऑफ नाइदर ऑफ नॉट ओनली ऑफ बट ऑफ और ईच ऑफ एटसेट्रा एट दैट टाइम द वर्ब इज ऑलवेज सिंगुलर फॉर्म द वर्ब इज ऑलवेज सिंगुलर फॉर्म कौन कहला कहला इफ ए सेंटेंस और सब्जेक्ट बिगिन्स विथ आइदर ऑफ नाइदर ऑफ ऑफ नॉट ओनली ऑफ बट ऑल्सो ऑफ और ईच ऑफ एट दैट टाइम द वर्ब इज ऑलवेज सिंगुलर फॉर्म यही सब केस रे वर्ब टी कौन बस ना सिंगुलर बस जमी मुझे एग्जांपल ले पारी ईच ऑफ द स्टूडेंट्स हैज नॉट पार्टिसिपेटेड इन आवर स्कूल करिकुलर एक्टिविटी कौन कहला ईच ऑफ द स्टूडेंट्स हैज नॉट पार्टिसिपेटेड इन आवर स्कूल करिकुलर एक्टिविटी ये कौन बसला हैज बसला केत बेले ना जत बेले ईच ऑफ अच्छी ठीक अच्छी बा नाइदर ऑफ द स्टूडेंट्स
neither of the students has not come to our school during holiday. कहला कही भी पिला छात्र मान भर कही भी जने भी हेज नट कम आसी नथिले टू आवर स्कूल आम स्कूल को ड्यूरींग हलीडे गोटे हलीडे समय कही भी पिला आम स्कूल को आसी नथिले सब केस रे कौन बस ना आइदर अफ इच अफ आपण आइदर अफ नटली अफ वटल्स अफ इच अफ एटसेट्रा थी एट दैट टाइम द भाव इज मोस्टली कैरी द सिंगुलर फॉर्म भाव इज मोस्ट द सिंगुलर फॉर्म ये तो थिला रूल नंबर 17 एवं कौन पढ़ा ना रूल नंबर 18 रूल नंबर 18 ठीक अच्छे रूल एटी कौन कहि ना जिते बड़े गोटे सेन्टेन्स टी गोटे क्लोज आरंभ हो क्लोज अर्थ ना डब्ल्यूएच वार्ड बा डाट बस थी लिखिद रूल नंबर 18 18 टी कौन कहि ना सी आपण को रूल नंबर 8 कहि कौन कहि ना इफ द सब्जेक्ट ऑफ अ सेंटेंस इज क्लोज द वर्ब इज सिंगुलर कौन कहला ना जत बेले सब्जेक्ट टी ऑफ अ सेंटेंस रो जदी गुटे क्लोज होउची द वर्ब टी इज ऑलवेज सिंगुलर ठीक अछि हम एग्जांपल लिखिबा कौन लिखिबा ना दैट कौन लिखिबा दैट सी इज एलिव दैट सी इज एलिव इज गुड न्यूज इज गुड न्यूज ओके बामे आउ एक एग्जांपल नहीं पारिबा कौन नहीं पारिबा ना व्हाट ही डज दिज डेज व्हाट ही डज दिज डेज डज नॉट कम येट डज नॉट कम येट डज नॉट कम येट ओके कौन कहि ना जदि सब्जेक्ट टी अफ ए सेन्टेन्स जदि क्लोज रु आरंभ हो वर्ब टी कौन हम ना सिंगुलर फॉर्म बस दैट सी इज एलिव इज गुड न्यूज देख जेहेतु सीए जीवित एभली एक घटना आमको शुणा को पाइला भल न्यूज टीए थिला जेहेतु डाट बसी तो डाट गोटे क्लोज तो ये जेहेतु क्लोज कि क्लोज थिला ना सब ऑर्डिनेट क्लोज कि थिला ना सब ऑर्डिनेट क्लोज यही प्रकार क्लोज थिले कौन हुए ना भाव इज ऑलवेज सिंगुलर फॉर्म टीए बसे ठीक अच्छे व्हेन ही डज दैट दिज डेज व्हेन मीन्स स्टार्टिंग डब्ल्यूएच वर्ड मीन दैट इज ऑल्सो क्लोज की क्लोज ना सब ऑर्डिनेट क्लोज ठीक अच्छे यही केस रे कौन हुए ना भाव इज ऑलवेज सिंगुलर मीन्स डज फॉर्म बसे ठीक अच्छे ये तो थिला आपण मानकर आउ एक सुंदर भरा क्लास टीए ये थिला आपण को सब्जेक्ट बाहर एग्रीमेंट क्लास मीन्स 20 गोल्डन अपॉर्चुनिटी ठीक अच्छे नेक्स्ट आम पढ़ा आसंता काल ठीक यही समय रे आउ एक नुआ क्लास जहाँ कि पैटर्न ऑफ द सेंटेंस ठीक अच्छे से विदाई दिंतु जय जगन्नाथ जय जगन्नाथ जय जगन्नाथ।